अपाची का गियर फिट। पहले ये वाशर रहेगा मोटा वाला, फिर रहेगा ये वाला, पहले ये मोटा वाला वाशर रहेगा, ठीक है। ये रहेगा बैरिंग वाला वाशर, फिर इसके बाद से ऊपर ये रहेगा वाशर, फिर रहेगा ये वाला वाशर आपका सब। इसको यहाँ लगा देना, इस तीनों को इसको पहले लगाने का, इसको यहाँ एखनी करबो तब ना वाशर नीचे जाई वाशर रहेला या